ठीक है खा ले। देखो देखो, मेरी आइसक्रीम। गिरा दी ना नीचे, अब मैं नहीं दूंगी मेरी। पापा पापा, मेरी आइसक्रीम नीचे गिर गई। तो मैं क्या करूं, वहाँ जाना जरूरी था। मैं नहीं दूंगा मेरे वाली। देखो कैसे खा रही है दादी। अनाया, ऐसे उदास क्यों बैठे हो? मम्मा, मेरी आइसक्रीम नीचे गिर गई। नीचे गिर गई? ये ले, मेरे वाली खा ले। ये